चलते चलते अचानक बहुत तेज बारिश होने लगी तो हुआ कुछ आज ऐसा, हम जा रहे हैं भोपाल की तरफ। मैंने बैठाया अपने भाई को और चल दिए भोपाल की तरफ। दिल्ली से नोएडा होते हुए हम पहुंच गए टोल पे। टोल कटवाते हुए हम दोनों आगे बढ़ गए। हवा के मजे लेते हुए रास्ते में हमने ट्रैक्टर से लदा हुआ ट्रक दिखा, उस पर नजर मारते हुए और एक और टोल कटवाते हुए आगे बढ़ गए। आज मौसम कुछ ज्यादा ही मेहरबान हो रहा था। मौसम की मेहरबानी देखते हुए हम पहुंच गए सीएनजी पंप पर। इतनी लंबी लाइन देखकर मेरा तो दिमाग खराब हो गया। गाड़ी की टंकी फुल करवाते ही मैं चल दिया अपनी टंकी फुल करने। खाना खाते ही हम फिर से चल दिए अपनी मंजिल की तरफ। चलते चलते रात हो गई और बारिश भी होने लगी। हमने सोचा थोड़े बारिश के मज़े ही लिए जाएं और यह फाइनली हम भोपाल पहुंच गए। पहुंचते ही हमने गाड़ी खाली करवाई और फिर मैं चल दिया सोने। बाय बाय।